या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। माशा अल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बेबरकतिही इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सब पढ़िए जी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ीअल मुज़निबीन व अला आलिका व अस्हाबिका या ख़ातमन नबिय्यीन। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, तो खुलते हैं गुलामों पर असरार शहंशाही, तो खुलते हैं गुलामों पर असरार शहंशाही। आईने जवां मर्दां हक गोई यो बेबाकी, आईने जवां मर्दां हक गोई यो बेबाकी। अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही, ऐ ताइर लाहौती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी, ऐ ताइर लाहौती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी, जिससे परवाज़ में कोताही, तो खुलते हैं गुलामों पर असरार शहंशाही। हम्दो सलात के बाद सनाखान मुस्तफ़ा, आशिकान मुस्तफ़ा और ग़ुलामान मुस्तफ़ा बिलख़ुसूस हज़रत अल्लामा मौलाना क़ारी मोहम्मद कासिम अत्तारी साहब नकीब महफ़ल
हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अदनान सुल्तानी साहब, सना खान रसूल हज़रत अल्लामा मौलाना कारी आबद हुसैन मुजद्दी साहब और आज दी इस बज़म दे मीज़बान शेर अमीरुल मुजाहिदीन मुजाहिद आले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मोहम्मद वक्कास रिजवी साहब, दीगर इन्हां दे साथी और आप दी मस्जिद दे इमाम साहब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद सुफियान अत्तारी साहब, माशाअल्लाह अशकाने मुस्तफ़ा तशरीफ लिया रहे ने। बाबे मेर अली शाह ने फरमाया सी निक्की निक्की धोखदी है कदी भांवड़ बल वैसी। कोई मुश्किल नहीं, कोई मुश्किल नहीं, निक्की निक्की धोखदी है कदी भांवड़ बल वैसी। इन्ना सोहना नौजवाना इंतजाम किया, दिल बाग बाग हो गया है। हो जाता है, खतीब भी इंसान ही होंगे ने, कि वादा घाटा हो जाता है, माफ़ी दे दिया करो। ये उन्होंने पूछो ना जिन्हें टाइम लिया होंगे, जरा इंतजाम करता है, किन्नी बारी जिउंदा है किन्नी बारी मरता है। हजूर अल्लाह अपनू सलामत रखे। मैं देख रहा ये जितने भी हजूर दे गुलाम, जी जी माशाअल्लाह, अल्लाह ताला, मैं नाम लैन लगा सा जी, हज़रत मुमताज़ समाजी और कारोबारी शख्सियत मोहतरम जनाब चौधरी मोहम्मद आसफ नवाज गुजर साहब फिरोज़ वाले तो और दीगर मेहमाना ने ग्रामी कदर और मेरे मसलक दे गयूर हनफी सुन्नी बरेलवी मुसलमान भाइयों और उलमाए आले सुन्नत, मैं मुबारकबादी पेश करना कि इतना सोहना इंतज़ाम किया है। जितने भी मुंतज़मीन ने अल्लाह उन्होंने यदी जज़ा अता फरमाए। सोहने लोग सदे ने, सोहना सौंड लाया, सोहना मूवी वाला बुलाया, शाह साहब को सद्या है। तो ये कोई थोड़ी जी गल नहीं, बड़ी वड्डी गल है, बड़ी वड्डी गल है। कदर करना सीखो, तुसी आशिक लोग हो। बाबा जी का उर्स हर साल इत्थे मनाया जाता है और बड़े इख्तमाम नाल मनाया जाता है। एक गल याद रखो, बाबा जी का काम बोलता है, जेड़ा काम किया है ना आपने, वो काम बोलता है। नौजवानों के दिलों च इश्के मुस्तफा की जी शमा जलाई है ना, ते आबद मुजद्दी साहब जेड़ा बाबा जी का जुमला है ना कि पुछ पुछ के नबी नाल प्यार नहीं करना, टुट टुट के मुस्तफा नाल प्यार करना है। और भाई आसिफ जी अगे आप फरमाया अन्ने वाह नबी पाक नाल प्यार करना है। ते जे अन्ने वाह प्यार करिए तो फिर पिंडाल च उठ के जाईदा नहीं, क्योंकि नंबर उन्होंने मिलते हैं जेड़े पक्के होंगे ने, कच्चियां नू की मिलना है। मैनू हुक्म फरमाया, मैं इनकार नहीं कर सकिया, हालांकि दिन का मैं 2-3 प्रोग्राम करके थकिया भी हाँ, लेकिन मैं वादे के मुताबिक हाजिर हो गया। बाहर जेड़े नौजवान खड़े ने, सिक्योरिटी वाले ने या दीगर ने, पिंडाल के अंदर आउन ताकि थोड़ी देर बाबा जी दी गल्लां करिए। सुभान अल्लाह। और उस मर्दे कलंदर की गल करिए हजरात जिन्हें सानू मिन मिन नहीं सिखाई, बल्कि अख अख पा के गल करना सिखाया है। और ये बात याद रखो हजरात मोहतरम, साढ़े जितने भी अकाबरीन ने ना सुल्तानी साहब, उन्हें मिन मिन नहीं की। ये उन लोग आते ने जी मिन मिन करो, मिन मिन करो, मिन मिन नहीं। साढ़े जितने अकाबरीन ने, ख्वाजा गरीब नवाज कले ही गया सन अजमेर शरीफ, 90 लाख नू मुस्तफा दा कलमा पढ़ाया। बड़ी मेहरबानी किनिया नू 90 लाख हजरात। और वो ख्वाजा गरीब नवाज जिन्हों ने पृथ्वी राज की अख च अख पा के गल की। और मेरे इमामे रबानी मुजद्दिद मुनव्वर अल-अफसानी शेख अहमद फरूकी सरंदी रहमतुल्लाह अलैह, आपने फरमाया सी ओ मुगलिया खानदान कई सदियां हुकूमत करने वाले भाई आसफ जी, उन्होंने अख च अख पा के मेरे इमामे रबानी ने रिजवी साहब इस गल का ऐलान किया, अकबरा असी दीन अकबरी दे कायल नहीं, असी दीन मुहम्मदी दे कायल हाँ। और माजी करीब की गल है, अल्लामा कासिम साहब कल की गल है कि बाबा जी ने अख च अख पा के गल नहीं की। और जेड़ियां गल्लां मर्दे कलंदर ने आखियां ने वो पूरियां नहीं हुई। उंज सूरज चढ़िया वेखो अखां बंद करे, ओदा कसूर है धुप ते दिसदी है भाई,
धुप ते नजर आउंदी है पई। बाबा जी ने फरमाया सी इन्हां दियां नस्लां भी बदबूदार होणगियां, ये रोणगे। और नाल फरमाया सी इन्हां नूं भी गिन लै, या अल्लाह इन्हां नूं गिन भी लै। आहा गिने गए ने कि नहीं? सिर्फ वखरी गल है सानू एक लीडर गटर बना देना, गटर असी सारी जिंदगी ओदियां जनाब तरीफां करने हाँ। गली बना देना कोई, इन्ने एहसासे कमतरी दे शिकार सी। असी बैनर लाने पूरी गई शुक्रिया, उन्हें अम्मा दियां टूमा बेचियां ने, तेरे टैक्स नाल उन्हें बनाइयां ने गलियां नालियां। इन्हां लोकां दा शुक्रिया अदा कर जेड़े तेरे ईमान दी हिफाजत करते रहने। माल इन्ना कीमती नहीं हजरात, जान इन्नी कीमती नहीं, औलाद इन्नी कीमती नहीं जिन्ना ईमान कीमती है। पर ये उन्हां वास्ते कीमती है जेड़े ईमान नू समझदे ने। सुभान अल्लाह। आइए जरा गौर करना, इन्हां लोकां नाल प्यार करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मास्सादिकीन। ऐ ईमान वाले ओ तकवा इख्तियार करो ते सच्चियां दी संगत इख्तियार करो। फारसी दा एक मकूला है, लोहे नू नमक दी कान च रज़वी साहब दफन करिए ना लोहे नू, ते चंद महीनियां बाद उन्होंने फोलिए तो लोया भी नमक बन गया हुंदा है। अल्लामा कासिम साहब, नमक इन्ना असर रखता है ते सच्चे लोगों की संगत का कितना फायदा होता है। फरमाया कूनु मास्सादिकीन, एक दिन आएगा तू फिस्सादिकीन, तू आप सच्चियां विच हो जाएगा। ते बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह आप दा ते मिजाज ही बड़ा अल्लाह सी। जाओ मैनू कोई इंज दा लीडर वहाओ, इत्थे ते बड़े बड़े वजीरां मशीरां नू सूरत जनाब इखलास नहीं आउंदी। आओ सुनियो नबी दे गुलामो, अपने मुकद्दरां ते नाज करो। हाफिज वकास साहब बाबा जी ने एक जलसे च फरमाया सी, अल्लाह हजूर अमीरुल मुजाहिदीन दे दर्जे बुलंद करे, आमीन आखो। अल्लाह उन्हां दा फैज नसीब करे, आमीन आखो। अल्लाह सानू जुर्रत देवे असी नबी दे दीन नाल वफा करिए। आओ जरा गौर करना, आपने एक जलसे शाह जी फरमाया सी, मैं 14 पारे आउंदियां पढ़े ने ते 16 पारे जांदियां पढ़ के पूरा कुरान मुकम्मल कर देना है। को लीडर वहाओ ते सही, जेड़ा हाफिज़ कुरान भी होवे, जेड़ा कारी कुरान भी होवे, जेड़ा जनाब आलिम दीन भी होवे, ते जेड़ा जनाब अख पा के गल करना भी जानदा होवे, ते जेड़ा ए हदीस बच्चे बच्चे नू याद करवा गया, मन सब्बा नबीयन फक्तलूहु, हदीस ते पहला भी पढ़ते सन, लेकिन ये सारा सवाब भाई आसिफ जी बाबा जी नू जा रही है। बच्चे बच्चे जनाब नारा मार देने, मन सब्बा नबीयन फक्तलूहु, हदीस मुस्तफा याद कराई बाबा जी ने, बच्चियां बच्चियां नू याद हो गई। ओ बाबा जी की आंदे होंदे सन, कदर नबी दा एक की जान ते दुनियादार कमीने, कदर नबी दा ओ जानन वाले ते सौ गए विच मदीने। मैं ना मेरा दिल करदा उलमा दी मौजूदगी दे अंदर इंज करके मैं शेर पढ़ा, कदर नबी दा एक की जानन ते दुनियादार कमीने, कदर नबी दा सुन्नी जानन ते जिना दे रोशन
वैसी इन्हें सुनिए जरा उच्ची बोलो सुभान अल्लाह। ताजदार खत्म नबूवत हजरात बड़े बड़े आए, बड़े बड़े टुर गए, लेकिन बाबा जी का काम बोलता है। एवें गली गली उर्स नहीं हो रहा है, अलामा आबा जी एवें गली गली उर्स नहीं हो रहे। मैं जनाबे वाला पहला भी पुलिस लैन जाना सा, रिकॉर्ड हो रही है गल। सन 96 की गल है, जो मैं आई काम का इम्तिहान दिता, मेरे मामू जान खतीब पुलिस लैन सन मौलाना मुनीर साहब, मैं मिलन जाना सा, तुसा वेखिया उथे कोई भाई आसिफ जी ऐत नहीं लिखी सी। हुण मैं चंद महीने पहला गया ते पुलिस लैन दे विच ऐत लिखी है, मा काना मुहम्मद अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलुल्लाहि व खातमन नबी वकान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। एक गल याद रखो, असी किसी की जिद विच अकीदा नहीं बनाते। हजूर असी किसी की जिद विच अकीदा नहीं बनाते। ओदी वजह साडा अकीदा या रब दे कुरान अंदर है या नबी पाक दे फरमान अंदर है। सानू कई लोग शाह जी बहुत सोना जी अल्लाह खुश रखे, बस सानू कई लोग आशको सवजो करना बड़ी कीमती बात है। उलमा बैठे ने, सानू कई लोग आंदे ने खातमुन नबीयीन दी तां गल करदे हो, मुकाबले च कादियानी ने। मैं क्या चुप कर, अजे ते कसीटी माई जम्मी भी नहीं सी मिर्जे दी अम्मा, अजे ते ओदी दादी परदादी नहीं सी जम्मी जदों कुरान विच रब ने आख्या सी खातमुन नबीयीन। समझ आए तो सुभान अल्लाह कह दियो। अजे ते कादियानी जम्मे भी नहीं, उदों भी खातमुन नबीयीन दा लफ्ज आया। असी इन्हां वास्ते अकीदा नहीं बनाया, बल्कि असी कुरान हदीस सामने रख के अकीदा बनाने हैं। और सुनियो, साडे अकीदे विच मसाइल भी ने, शुक्रिया, अकायद भी ने और दलाइल भी ने। अल्लामा कासिम साहब दलाइल भी ने। हुण कई लोग आखन कि तुसी हज़रत अबू बकर सिद्दीक नूं खलीफा बिला फसल मानते हो, ते राफ़ज़ियां दी वजह नाल मानने आ। ये ते अजे जम्मे भी नहीं सन। मेरे नबी ने उदों फरमाया सी, मरू अबा बकरिन फलियुसल्लि बिन्नास। जाओ जाके मेरे सिद्दीक नूं आखो लोकां दी इमामत कराए, जरा सुभान अल्लाह आखिया जे। ताइयों असी आने सिद्दीक सदाकत का, सिद्दीक सदाकत का अनमोल खजीना है। सिद्दीक का दिल तो मेरे, सिद्दीक का दिल तो मेरे आका का मदीना है। सिद्दीक का दिल तो मेरे आका। नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। हमने किसी की जिद में अकीदे नहीं बनाए। हजरत मोहतरम अजय राफ़ज़ी जम्मे भी नहीं सन, नबी पाक ने फरमाया सी सिद्दीक नूं आखो, मेरे सिद्दीक नूं आखो लोकां दी इमामत कराए। असी किसी दी जिद विच नबी पाक नूं जिंदा नहीं मानते, बल्कि कुरान हदीस पढ़ो, मेरा नबी कल भी जिंदा सी, मेरा नबी अज भी जिंदा है। 12 रबीउल अव्वल शरीफ नंगी है ना, ते मौलवी रोंदे रहने, साढ़े गुजरां वीडियो क्लिप बने ने, रोंदे रहने, ए जी वफात दा दिन है ते तुसीं झंडियां ला रहे हो। मैं क्या होश कर,
नबी दा वफात दा दिन नहीं, ये नबी दे विसाल दा दिन है। ऐसे लफ्ज ना चूज करो जिन लफ्जों में तुम कहते हो मर गए ने, वफात हो गई है, फौत हो गए ने। हजरात, मेरे नबी पाक दे जिस्म अनवर चो रूह मुबारक निकली, लेकिन अल्लामा कासम साहब सैर कराई गई उस रूह मुबारक नू। कोई आला जगह लभे उत्थे इस रूह दा टकाना होवे जन्नत विच दीगर चीज़ां ते, लेकिन आवाज आई या अल्लाह नबी पाक दे जिस्म नालों ते आला शै को नहीं, इस रूह नू किथे रखिए। आवाज आई दोबारा फिर मुहम्मद दे जिस्म च दाखिल कर दियो। सुभान अल्लाह, होली आंदे हो पे आज को समझिए। ताई ते आला हजरत अजीमुल बरकत अल्लामा कासम जी आप दी कलम उठी, आप फरमांदे ने तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले चमक तुझी से पाते हैं सब इस वास्ते असी इन्हां दी इज्जत चकीदे बयासर जी नहीं रखते। साडा ते कुरान हदीस वाला मामला है। खत्मे नबूवत दी गल अज नहीं शुरू हुई, बड़ी पुरानी गल है। जनाबे सैयदा पाक आमीना हजूर दी अम्मी जान आप फरमांदियां ने अजे मेरा लाल, आज को सुभान अल्लाह फरमाया जे, अजे मेरा लाल मेरी गोद अंदर नहीं आए, मैं की वेनिया मैनू सफरे नूर दे महीनिया में नबियां दियां जियारतां हो रही ने। सफरे नूर दा बजी 8वां महीना ते मैनू एक नबी दी जियारत हुई। आश को तवज्जो करना, पुरानियां गल्लां ने। अज असी खत्मे नबूवत दी गल नहीं करन लगे, पुरानी बात है, क्योंकि मेरा नबी खत्मे नबूवत दा ताज पा के आया है। जनाबे सैयदा आमीना रजवी साहब फरमांदियां ने मैनू एक नबी दी जियारत, कद बड़ा सोना है, शक्ल बड़ी प्यारी है, जुल्फा बड़ियां आला ने। मैं पुछनी हाँ तुसी कौन हो? आवाज आई आमीना मेरा नाम मूसा अलैहिस्सलाम है। मैं पूछया किधर आए हो? ज़हे नसीब तुहाडे कदम मेरे भेड़े लग गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आंदे ने मैं मुबारक देन आया। गौर करना दोस्ताने अजीज, ये ते कल जम्मे ने, ये जनाबे वाला इन्हां नूं की पता मेरे नबी दी खत्मे नबूवत दियां कदों दियां नवाबजी गल्लां शुरू ने। कुरान विच खातमुन नबीयीन दा लफ्ज़ कदों आया है? और सदके जावां अजे नबी आए नहीं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आंदे ने अबशरी फकद हमलती बेखातमिल नबी। आमना पाक जेड़ा लाल तुहाडी गोदी च आ रहा ना, ये कोई आम नहीं आ रहा, खत्मे नबूवत दा ताज पा के आ रहा है। आगे जेड़े नबी इस तो पहला होने सन होने वो आया है जिस तो बाद नबूवत का दरवाजा बंद है। इथे कोई काना चिल्ला पिल्ला, इथे कोई डिंगा चिब्बा नबी नहीं बन सकता, क्योंकि मेरा नबी आखिरी नबी है, ताजदार खत्मे नबूवत। आइए जरा गौर करना, बाबा जी दा उर्स मनाने वालियो, आज भी कुरान दी आयतां गवाह ने। रायविंड रोड ते जाओ, उत्थे भी वड्डी सारी आयत लिखी है मा काना मुहम्मदुन। अल्लामा सुफियान साहब चंद महीने पहला मैं रायविंड रोड ते निकलिया, मैं यतीम खाने वाल हाफिज वकास रिजवी साहब इंज करके मुंह कीता, मैं आख्या बाबा जी अल्लाह तुहाडे ते लाजवाब रहमतां दा नज़ूल फरमाए। गली गली नबी दी खत्मे नबूवत दे डंके वजा दिते जे।
उन्होंने की पता होवे जेड़े बैरूने मुल्क पूछो भाई आसफ साहब नो बैरूने मुल्क लोकी जेड़े ने मरज़ई शो करके कागजां ते पैसे कमांदे फिरदे ने लानत पा उन्हां पैसियां ते जेड़े नबी दी खत्मे नबूवत नाल बगावत करके कमाना है उन्हां कोठियां बंगलियां नु की करना है। साडा ते अकीदा बड़ा अल है असी आने आ तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा खावा। अगर मेरी बरादरी पढ़े तो लुत्फ आ जाएगा। तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह तेरा मीला मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। असी ते सरकार दा खाने आ ते सरकार दे गीत गाने आ। और बाबा जी ने दसिया सी लोगो बागैरत बन के जिंदगी गुजारो बेगैरत बन के जिंदगी नहीं बल्कि पक्के पीटे होके नबी पाक दी गुलामी च जिंदगी गुजारो। सुभान अल्लाह। देखो शीशे दा गिलास हुंदा है ए देखो बाहर साडे बंदियां दा ना ए रंग है आ शीशे दा गिलास है ना इस गरीब दा रंग ही कोई नहीं। तवज्जो है जी तुहाडी ए झटके बंदे नाल गल करना एदा ते चौधरी ओ रंग ही कोई नहीं। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲੀ ਬੋਤਲ ਪਾਈਏ ਤੇ ਕਾਲਾ ਮਰਿੰਡਾ ਪਾਈਏ ਤੇ ਖੱਟਾ ਦੁੱਧ ਪਾਈਏ ਤੇ ਚਿੱਟਾ ਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਰੂਹ ਅਫਜ਼ਾ ਪਾਈਏ ਤੇ ਲਾਲ ਹੈ जी जी ਇਸ ਦਾ ਰੰਗ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਬਾਜ਼ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਨਾ ਇੰਜ ਦਾ ਰੰਗ ਹੈ ਜੇ ਇੰਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੰਜ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ। वाह वाह ਤੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਰੰਗ वाह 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 ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਉਰਸ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਓ अपना रंग पहचानो जियो जियो अपना रंग पहचानो रिजवियो कादरियो नक्शबंदियो अपना रंग पहचान। एक आधा रंग है जे अंजा जाने लब्बे ने इंज हो गया है जे अंजा जाने लब्बे ने इंज हो गया है ते जे कोई और लब्बा वो मूंगफली खुआंदा खुआंदा रायविंड लै गया है ओदे नाल टुर पै ने। ये केड़ा रंग है हजरात? बाबा जी ने दसिया एक रंग रख ओए देखी हाँ कबर विच फरिश्ते तेरा हया करदे नजर आउंदे नहीं ते गुजरां दे बाबे कोलों गवाही पवा लैने आ। बिस्मिल्लाह गुजरां दे आ वेखो ना जिन्हां नूं गल्लां पसंद आउंदियां ने औरां दे आजे जिन्हां नूं गल्लां पसंद आउंदियां ने वेखो ना किन्ने सोहने जिन्हां दा एक रंग है। तवज्जो करना हुण मैनूं वीर दी मुहब्बत वेख के गल याद आ गई है। कच्चा रंग ललारी वाला लैंदा चढ़दा रैंदा ओए पक्का रंग मेरे मुर्शिदा वाला सदके भाई जान पक्का रंग मेरे मुर्शिदा वाला ते चढ़ जावे फिर नहीं लैंदा। ये हो जिया रंग अपने आप ते चाड़ो। ए जेड़े बंदे मैं दसे ना तुहानू अल्लाह सलामत रखे जी अल्लाह तुहानू बरकत देवे। आ जिन्हां दा गिलास वाला रंग है ओदी वक्त पता किन्नी जे मैं फिर टुरन वाला मौलवी हां बाबा जी दे उर्स ते आए हो सुभान अल्लाह उस बाबे दे उर्स ते आए हो जिन्हें आख्या सी दौर दौर कुत्तियो दौर दौर कुत्तियो मालकां नूं भौंकदे हो। ए उस बाबे दे उर्स ते आए हो जिन्हें आख्या सी रूह जब निकली पैराहने खाकी से तो रोजे से आवाज आई ओ मेरा फकीर आया। ये उस बाबे दे उर्स ते आए हो अपने अंदर करंट पैदा कर ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। वो ते जनाब 2:30 बजे फैजाबाद बंदियां को छाला नहीं मरवाइयां क्या बात इतने इतने जनाब सरकार दे गुलाम और फिर घुटने टेकने पे बड़े बड़े वजीरा मशीरा नो मैं क्या तुसी गिज्जियो वकाऊ माल दे
ਤੁਸੀਂ ਗਿੱਜਿਓ ਬਕਾਊ ਮਾਲ ਦੇ ਇਹ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਨੇ ਸੁਭਾਨ अल्लाह नूरानी साहब रहमतुल्लाह अलैह हजरत आपने फरमाया सी तुसा देर कर दी है लाहौर के कादियानियों लामा कासम साहब पैर दी ठोकर मार के बरीफ के नोटा दा भरिया सी ते नूरानी साहब ने फरमाया सी हमारा सौदा हो चुका है उन्हें आख्या इस तूते भी किसे दिते ने आपने फरमाया हम बाजार मुस्तफा में बिक चुके हैं ऐसे मौलवी तेनू घट नजर आएंगे ये तेनू सुनिया च नजर आउणगे वरना डीजल एवें ते नहीं ना मौलवियां दा पिया थोड़ा बहुता मेरे वीरों को घुट लिया सुना साडे बाबा जी ने आख्या सी मेरे को हिम्मत नहीं है भाई असल जो जुमले में बोला क्योंकि असी गुजर लोग अदब करने हाँ सैयद दा पुत्र भी होवे ते असी ओदे जनाब साडे सिर दा ताज है पर सैयद होवे खरा राफजी खारजी ना होवे नासबी ना होवे आले सुन्नत होवे अनपढ़ भी होवे साडे सिर दा ताज है बाबा जी ने फरमाया सी मेरे जान तो बाद भी करप्शन साबित हुई तो मेरी कबर ते आ जाई अगले जुमले मेरी जुबान जेब नहीं देंदी जेडे आपने फरमाए सन इस वास्ते सुनियो बाबा जी ते बाबा जी रह साध साहब ने कांड नहीं लगन दी जाग जो तो सुभान अल्लाह आखो सुभान अल्लाह की उम्र है जी 7 साल कितनी को उम्र है अल्लाह वाली तबीयत लेकिन अल्लामा कासिम साहब आपने कांड नहीं लगन दी शेरों के पिसर शेर ही होते हैं जहां में और सुनियो गौर करो नूरानी साहब फरमाया सी साडा सौदा हो चुके है असी बाजारे मुस्तफा च विक चुके हैं ते बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह आपने फरमाया सी खबरदार असी तुहानू नीवियां नहीं होन देंगे असी सरकार दे गुलाम हाँ असी माल नहीं वेख्या आमीना दा लाल वेख्या सुभान अल्लाह उस बाबे दे उरस ते आए हो हजरात जिन्हें आख्या सी कि खबरदार नबी पाक दे सहाबा दी बेअदबी नहीं करनी आले बैत दी बेअदबी नहीं करनी नबी दी निस्बतां दी हया करनी है मैं इन्हां नौजवान वीरां नूं मुबारकबादी पेश करना तुहानू मुबारकबादी पेश करना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामों हजूर किबरा अमीरुल मुजाहिदीन सदके जावा मैं आप दी जनाबे वाला तबीयत मुबारक तो ऐसे उलमा तेनों घट मिलणगे सिर्फ आले सुन्नत विच मिलणगे मैं आख्या सी धरना जदों वजीराबाद आखिरी धरना होया भाई आसफ जी चौधरी साहब मैं आख्या सी तुसी वकाऊ माल दे गिजे हो ये नबी दे गुलाम ने इन्हां जाना दी परवाह नहीं करनी इन्हां ओहदियां दी परवाह नहीं करनी इन्हां सर दे देना इन्हां गर्दना कटा देनियां ने बिस्मिल्लाह जी सदके जावा इन्हां ने गर्दना कटा देनियां ने और इस गल दा ऐलान करना आई ने जवा मर्दा हक गोई बेबाकी अल्लाह हक शेरों को आती नहीं रूबा ही जब इश्क सिखाता है आदाब खुदा गाही तो खुलते हैं गुलामों पर असरार शहंशाह नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए हैदरी ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत जेड़े बंदियां दी मैं गल करना ना पिया तुसी ते पक्के लोग बैठे हो ना बाबा जी दे उर्स विच कोई आम बंदा ढिला बह ही नहीं सकदा बाबा जी तकरीर ढिला बंदा नहीं सुन सकदा आ जेड़ा सारियां नूं राजी करन वाला ना वो बाबा जी तकरीर नहीं सुन सकदा इहदे वास्ते जिगरे दी जरूरत है ते हर मौलवी बाबा जी दी शान नहीं बयान कर सकदा ये भी याद रखियो इहदे वास्ते भी जिगरे दी जरूरत है फकीर नूं 25 साल हो गए ने मसीतों तनहा नहीं लैंदा इस वास्ते नहीं लैंदा गल हक दी करनी है वरना जेडे 1000 रुपया देंदे ने आंदे ने गल भी साडी कर जेडे 25000 देंदे ने तनहा आंदे ने गल साडी कर मैं क्या तू अपने कोल रख ए बड़े हजूर दे गुलाम नबी दे नां ते लुटान वाले बैठे क्या बात
तू की करना है? तेरे पैसे नु मैं की करना है? इस वास्ते नहीं लेंदा शाह जी कि तुहाडे नाने दादे दा जिक्र खड़क के करना और मैनू मेरी सरकार रोज देंदे ने। कदी मैं तुहानू दसा ना अपनी आमदन ते बड़े बड़े जनाब 17वें स्केल दे अफीसर भी पुठे होके डिग पैन जिन्नी मेरी सरकार मैनू तनखा देंदे ने। मैं नबी दी लजपाली तो जा सदके हजूर, मैं नबी दी लजपाली तो जा सदके लख मंगिए करोड़ देंदे ने। मैं नबी दा जिक्र क्यों ना करा, अगला मुकदा नहीं होर देंदे ने। हाय हाय सुभान अल्लाह। की लोड़ है लोकां दी जेबां वेखण दी? वास्ता रवे मेरा मदीने आला। हजूर दे गुलाम आपे ही कुर्बान होंदे ने। आशको इथे बड़े बड़े सियासी को नून को पीटा फरे की नाम रखे ने। वो 1000 रुपया देगा मौलवी आ गल इंज क्यों की? मैं कहा दफाओ पर लै जा 1000 रुपया, असी बाबे नू मनन वाले हां। साडी तरबियत किसी आरे वगैरह ने नहीं की थी, किसी कड़े ते बंगा वाले ने नहीं की थी। लामा कासम साहब आ वेखो नात पढ़दे ने, पता लगदा हजूर दा गुलाम नात पिया पढ़दा है। आबद साहब नात पढ़दे ने, पता लगदा सरकार दा गुलाम नात पिया पढ़दा है। अपने अंदर करंट पैदा कर। साडी तरबियत लाहौर दे दाता ने की थी। सुभान अल्लाह। साडी तरबियत अजमेर दे ख्वाजा ने की थी। आशको सुभान अल्लाह फरमाओ। साडी तरबियत पाकपतन दे बाबे फरीद ने की थी है, बरेली दे ताजदार अहमद रजा ने की थी है। और साडी तरबियत माजी करीब विच बाबा जी खादम साहब ने की। क्यों ना सरकार दे तराने गाइए? ए जेड़े गिलास दी मैं मिसाल दी है ना, आ मैं दियो ए जेड़ी गिलास दी मिसाल मैं दी है ना, इन्हां लोकां दी वकत पता किन्नी है? ये जिदे कोल जे मिर्जे कोल बैठे तो मिर्जे दे ही हो गए। वो मिर्जा सही है। मैं क्या चुप कर, सही होंदा ते एजेंसियां दा बंदा होंदा। 10-12 पर्चे ते फकीर ते होए ने, एदे ते क्यों नहीं होंदा? वाह वाह। ओदी वजह कि ये खुद तैयार किए जाते हैं। आज को समझो। मैं क्या ए गिलास वाले लोकां दी वकत किन्नी कुएं? ओ छड्डो एदी केड़ी गल है, इनु बिरयानी दा डब्बा देंगे ते एदे कोलों इंज करा लांगे। ये को वकत है, कोई इज्जत है? भाई आसिफ जी इन रुपया 1000 देंगे, ये इंज करन लग पेगा। इंज दा सुन्नी बन वेख के को आके इनू 50,000 भी दिता ना, बोले तो किन्ना को मेरी गल दा वजन करना पिया। बाबा जी दे उरस ते आने वाले आशको इनू 50,000 भी दिता ना, इन्हें नहीं इंज करना, इन्हें नहीं इंजन करना। ओदी वजह एदा कीदा नाल करूं मदहा अहले दवुल रजा करूं मदहा अहले दवुल रजा पड़े इस बला में मेरी बला अपने करीम का। आप जी जींदे रहो, कासम जी जींदे रहो, और बाबा बाबा वकास रिजवी जींदा रहो। खुदा दी कसमें गौर करना, मैं करूं मदहा अहले दवुल रजा। शाजी सलामे करूं मदहा अहले दवुल रजा पड़े इस बला में मेरी बला मैं कदा हूँ अपने करीम का। मैं कदा हूँ अपने करीम का। मेरा दीन पारा अच्छा एक कलाम सी आला हजरत दा, अदना हजरत नू समझ आउंदी। तुसी ते हजूर दे गुलाम होना, तुसी ते सरकार तो विकन वाले लोग होना। आओ जरा इहदा तर्जमा सादा जुबान च कर लेने आ, सादा जुबान च कर लेने आ। रहन दियो, सादा जुबान च मेरा देखा करो, सादा जुबान इशारे समझो, सादा जुबान च तर्जमा कर लेने आ। जाग फकीरा जा जियो बेला सरगीदा। सुभान अल्लाह सुभान। आज को गल सुनो, ए मेरी खिताबत विच इस तो सौखा शेर कोई।
अल्लाह खुश रखे जुमे साढ़े को तशरीफ लियाउंदे ने अल्लाह बरकत दे की ना तुहाडा भाई खालसा साहब अल्लाह सलामत रखे आपनू ते ये जो सारे पढ़िए ते लुत्फ आ जाए सुभान अल्लाह क्योंकि मैं जरा तर्जमा करन लगा ना वो बड़े बाबा जी दे रंग च करन लगा बाबा साहब अल्लाह सलामत रखे बरकतां दे जाग फकीरा जाग जेरे नहीं पढ़ते उन्हां दे कान नाल मुंह ला के आखो जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा खुला होया दरबार मोहम्मद अरबी अरबीदा क्या कहने खुला होया दरबार मोहम्मद अरबीदा मेरा दिल करदा बाबा जी दा उर्स मनान वालियो मैं इंज शेर पढ़ा मैनू उलमा इजाजत देंगे नेक लोग मैनू दुआवां देंगे जाग फकीरा जाग वो मैं किया बंद करो इनू उत्थे रखो जिथे पहला सी जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा ओ बन जा पहरेदार मोहम्मद अरबीदा क्या बात जरा सारे पढ़ो बन जा बहुत शुक्रिया भाईजान बन जा पहरेदार मोहम्मदी अरबीदा सारे जरा आखो जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा ओ बन जा पहरेदार मोहम्मदी अरबीदा मैं सदके बन जा पहरेदार मोहम्मदी अरबीदा ताजदारे खत्म नबूवत लंगर आ गया खुश हो क्या को जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद मेरे तो बाद किसी मौलवी नहीं होना किसी नात खान नहीं होना लंगर शरीफ आए मैं तरला कर रहा बल्कि आ गया लंगर शरीफ अंदर वाड़ा है जी अंदर पिंडाल आज को सारे आखो जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह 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 लंगर दे नाल नाल हेड मास्टर साहब भी आ गए सारे सूफी साउंड अल्लाह बरकत फरमाए आइए गौर कीजिए हजरात मोहतरम ये बाबा जी का उर्स कोई आम उर्स नहीं उस हस्ती का उर्स है जिनके बारे में मैं ये कह सकता हूं जिनकी हर हर अदा सुन्नते मुस्तफा जिनकी हर हर अदा सुन्नते मुस्तफा जिनकी हर हर अदा सुन्नते मुस्तफा ऐसे पीरे तरीकत बेला सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला सलाम शमाए बज में हिदायत बेला सलाम वो बाबा जी दा उर्स हो रहा है जिन्होंने वेख के खुदा याद आउंदा सी बड़े बड़े बयासर जी बेगाने बंदे कासिम साहब इंज करके वेख के आंदे सन इन्ना नूरानी चेहरा किसी झूठे दा ते नहीं क्या कहने तो मिर्जा कमीना बकवास करदा बाबे शाही को नहीं मैं क्या साडे बाबियां दी गल ना करी तो अपने बाबियां दी गल कर
एक बाबा जी खादम साहब, एक वो कराची वाला बाबा अमीर आले सुन्नत जियो जियो ठंड पा के रख दी है। हजरात इन्हां बाबियां नूं लखां सलाम जिन्ना दीन ते पारा दिता है, खत्मे नबुव्वत दे सिपाही पैदा कीते ने। और बाबे अमीर आले सुन्नत अल्लाह आप नूं जिंदगी देवे। आप दा नारा ही बड़ा सोहना है, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। बाबा अमीर आले क्या है? हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। सारे बोलो हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। चार याराने नबी जन्नती जन्नती। हर ज़ौजाए नबी जन्नती जन्नती। सारे बोलो अली और मुआविया भी जन्नती। अबू सुफियान और उस्माने गनी भी जन्नती जन्नती। सारे बोलो हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। अरे बाबा जी दा उर्स माशाअल्लाह। पिल्ला बंदा ते बैठ नहीं सकता। जेड़ा पिल्ला बंदा तुसी हुजूर दे गुलाम बैठे हो, खुदा दी कसम है। जेड़ा पिल्ला बंदा ना पिल्ला जिदा ढिड पित्तल दा, लत्तां लोहे दियां, सिर जनाजरा चांदी दा, वो इत्थे नहीं बह सकदा। इत्थे वही बहिंदा जेड़ा पक्का होवे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इंज दा बनो हजरात। तुहानू वेख के कोई नूं 50,000 भी दिता ना हजरत जी, इन्हें अपना मौकफ नहीं बदलना। इन्हें सहाबा के खिलाफ गल नहीं सुननी, इन्हें आले बैत के खिलाफ गल नहीं सुननी, इन्हें नबी दे वालदैन के खिलाफ गल नहीं सुननी, इन्हें अज़वाजे रसूल के खिलाफ गल नहीं सुननी। ओदी वजह है कि ये ओ वे जेड़ा बाबे खादम नूं मनदा है। मनन तो मुराद बाबे खादम दा कलमा नहीं सा पढ़िया, याद रखो। मनन तो मुराद है कि आप दे कायदो नजरियात असीं उन्हां ते चलने आ। और याद रखिए जिवें पक्का हो के जिन्हें अलामा सुफियान साहब आजो आजो दुआ करिए, जिवें पक्का हो के तू चलना है ना, इंशाअल्लाह कब्र में तेनों पता लगेगा की फायदा हुंदा है। मैदान माशर में पता लगेगा हुजूर दे गुलामों, नबी पाक दी गुलामी और खत्मे नबूवत ते पारा देन वाले हो। अलामा सुफियान जी उथे पता लगेगा नूर आंखों में तो चेहरों पे उजाले होंगे। देखो साडे मौलवी देखो, अलामा काज़म देखो किन्ने सोने ने, आबद साहब देखो, इधर रजी साहब देखो, साडे पीछे देखो ना तुम जनाब सारे मैनू ही वेख लो। साडे मौलवी कुछ नहीं होंदे, एवें एक पासा मारिया होवे, अद्धा बोले इधर लमकदा होवे, एक अख इंज होवे ते दाढ़ी इंज छड्डी होवे कि मझ भी वेख के टप जाए। होरे केड़ी मखलूक लंघ गई है, बच्चा वेख के रो पै। साडे मौलवी साडे बाबा जी दे उर्स ते आयो, जरा सारे बोलो सुभान अल्लाह। नूर आंखों में तो चेहरों पे साडे मुक्तदी नहीं मान अल्लाह दी कसम है। नूर आंखों में तो चेहरों पे उजाले होंगे। मुस्तफा वालों के अंदाज निराले होंगे। जिंदे रहो मुस्तफा वालों के अंदाज निराले होंगे। तुसी भी आखो मुस्तफा वालों के अंदाज निराले। बाबा जी दे उर्स ते आने वाले मैदान माशर पता लगेगा मुस्तफा वालों के अंदाज। भाईजान दी मोहब्बत वेख के मैनू अगला मिसरा याद आ गया। पूछा तो ज़ख्ने के यार अब तेरे मुजरिम है कहाँ। ज़ाते हक बोली, ज़ाते हो रे कदों सुभान अल्लाह आखोगे तुसी। ज़ाते हक बोली मुस्तफा ने सवाले क्या बात है होंगे। जाते हक में।
ज़ात हक बोली मुस्तफा ने संभाले होंगे मुस्तफा वालों के अंदाज निराले। शुक्रिया भाईजान। मुस्तफा वालों के अंदाज निराले होंगे। करो मौजा, तुसी भी मुंडियो करो मौजा बाबा जी दे रस्ते। सुभान अल्लाह। अल्लाह मेरे वीर नु इन्ना देवे किसे शायद दी कमी ना आवे। वंडदे ही रहो खुदा वाल करे ते देंदे ही रहो रब देंदियां नु देंदा है। बाबा जी दे उर्स ते आउण वाले हो या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनु मअस सादिकीन। मैं घंटा हो गया बस करिए। ये ते नहीं उठदे ते भखदे ने पिया। अल्लामा सुफियान साहब ये भखदे जे पे अल्लाह दी कसम। आ तुसीं वेंदे नहीं कि जनाब मरिया मजमा फिर उठ पिया। ये बाबा जी दे जिक्र दियां बरकतां नहीं, ये मेरा कमाल नहीं, वरना इन्हें सोने नाथ खान पढ़ जान बाद लोग की बहते ही नहीं। लामा वकास साहब ये बाबा जी का फैज है। और मैं याद रखिए अल्हम्दुलिल्लाह तो यासर साहब जानते हैं मेरे पास कोई ओहदा नहीं तरीके लब्बैक का। मैं जहां भी जाता हूं इसकी बात करता हूं। लोग तो ओहदे बचाने के लिए बात करते हैं ना, मैं फकत अल्लाह रसूल की रजा के लिए असा कुला ते भी पैगाम दिता है, असा दसियां ते भी पैगाम दिता है। एवें नहीं सी जदों वो यूट्यूबर मुफ्ती उठिया ते तुसी एवें नहीं सो जवाब देंदे फिरदे, क्योंकि हमारा ज़हर बातिन आपके सामने है। वो यूट्यूबर मुफ्ती वो जो चंद टकों की खातर अब गली गली जलील होते नजर आते हैं, उसकी वजह ये है तेरे दर से जो यार फिरते हैं दर बदल यूं ही खार फिरते हैं। और नबीदा होके वेख सही जे लोकां प्यार ना कीता ते साडे नाल गल हाय हाय क्या कहने वो ना पीछे लग के ये मुनकरे अली है ये हैं। सानू गुजरा नु तू सबक पढ़ाना है। सानू ते साड़ियां मामा दुध बाद च पिलाया सी, पहला आख्या सी पुत्र अली अली करनी जे ते गुजारा होना जी। नाराए हैदरी सारे बोलो नाराए हैदरी या अली। जरा सारे बोलो हैदर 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 हैदर। इसी तरह बोलो नाराए तहकीक हक चारिया हक चार यार हक चार हक चार यार हक चार यार हक चार यार हक चार यार यार। बहुत शुक्रिया। याद रखो अली अली करने से बंदा राफजी नहीं होता, सियाबा नू भौंकिए ते बंदा राफजी हुंदा है। हम ये अली का जिक्र नहीं करते, अली की आड़ लेकर सियाबा को बकवास करें। यूट्यूबर मुफ्ती टुरे फिरदे ने चंद व्यूज की खातर। बहुत शुक्रिया भाईजान, अल्लाह अपनी इज्जत देवे, अल्लाह मुबरकतां देवे। चंद जनाब वो व्यूवर वधान वास्ते ते जनाबे वाला शुक्रिया हजूर शुक्रिया। जिंदे रहो ये चंगियां मावां दी औलादां सलामत रहन, आखो आमीन आमीन। ये चंगे मां बाप दी औलाद दी निशानी है जेड़ा हक बात नू सुन के हक दा साथ देवे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वरना पुरफितन दौर आशको चंद व्यूवर वधान वास्ते नवाब साहब ते की करदे ने ए देखो जी फलाना ये ते फलाना वो। मैं क्या तू अजे तिफले मकतबे पुत्र ओए तेनू पता ही नहीं तू गलत गड्डी नू हाथ दे बैठा है। ये ते जमदियां अली अली करदे सन। सुभान अल्लाह। क्या बात है। लेकिन ओ अली अली नहीं जेड़ा तू आना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला दा इख्तिराम करने हैं, क्या बात अली अली भी करने हैं, सिद्दीक सिद्दीक भी करने हैं। सुभान अल्लाह। उमर और अल्लामा कासिम साहब कदम कदम ते साडे नाल रहे, मैं अल्लामा वकास रिजी साहब नाल रहे और दीगर मेरे भाई जेड़े हुण भी मुहब्बतां करदे ने, मैं सब वास्ते दुआ गो रहीना हक दा साथ दियो। यही बाबा जी दा मिशन है। सुभान अल्लाह। ये नहीं देखना कि वध किधर है घट किधर है, किल्लत ते कसरत नहीं वेखनी, गैरत वेखनी। इस वास्ते सुनियो हजूर दे गुलामों, अल्लाह ताला तुहानू इज्जतां देवे। आमीन। तुसां बाबा जी दा उर्स कीता है, अल्लाह तुहानू दीन दुनिया च कामयाबियां अता फरमाए। आमीन। मेरे बाबा जी दा फैज़ अल्लाह सानू सारियां नू नसीब करे। आमीन। अल्लाह ताला सानू नेक लोकां दी संगत नसीब करे, इत्थे भी ते अगे भी इंशाअल्लाह। पढ़िया ना मैं शेर के मुस्तफ़ा वालों के अंदाज निराले होंगे। एचओ यासर गुजर साहब बैठे ने मेरे भाई ने, जो इलेक्शन शुरू हुए बाहरों काम छड़ के आ गए इत्थे और फकत आए कि मैं बाबा जी का साथ देना।
साथ देना है। फकीर ने जिंदगी दो ही पाए ने, दोवें ठोक के दीन नूं पाए ने। वाह वाह साड़ी बरादरी दे बंदे, एक मेरे मामू ने वो जनाब वो ब्रिगेडियर रिटायर ने, एक मेरे चाचा जी स्कूल टीचर, एक नून नूं सपोर्ट कर रहा सी ते एक PTI नूं। मैं जो निकलिया बाहर आने तू किनू करना सपोर्ट, मैं कहा मैं तुहाडा ही भनेवा पतरी हाँ, मैं अलहमदुलिल्लाह लब्बैक नूं सपोर्ट करना। मैं कहा तुसी आज़ाद हो, मैं भी आज़ाद हाँ। इस वास्ते जुर्रत पैदा करो। बरादरियां अपनी जगह ते जदों नबी पाक दा कलमा पढ़ लिया जे ना, फिर बरादरी साडी ओही है जिहड़ी या रसूला दे तराने गांदी। सुभान अल्लाह। नबी पाक दे सक्के चाचे नहीं अबू लाब, लेकिन बरादरी नहीं चली। ते बिलाल पाक कबश विचों आए ने, कलमा पढ़ लिया, नबी ने काबे दी छत ते चढ़ा के फरमाया अजान सुना। सुभान अल्लाह। साडी बरादरी आ बरादरियां नहीं, साडी बरादरी होवे वकास रिजवी साहब जिहड़ी नबी दे तराने गाए, खत्म नबुव्वत ते पारा देवे, नबी पाक दी गुलामी जिंदगी बसर करे। मैं अपने बाबा जी दे शेरां नूं सलाम करना, अल्लाह सब नूं बरकतां अता फरमाए। तुसां बाबा जी दे उर्स दी तकरीब सजाइए, अल्लाह तुहानूं मैनूं साड़ियां औलादां नूं खत्म नबुव्वत दा सिपाही बनाए। और अल्लाह ताला आमीन आखो ना, कबूलियत दा टाइम आखो आमीन। अल्लाह तेरे मेरे पुत्रा नूं मिंबर मुसल्ले दी नौकरी देवे। हजूर दे सना खान बागैरत सना खान ने जेड़े, अल्लाह इन्हां नूं सलामत रखे। और यही वाली तकरीर सानू नहीं आउंदी, असीं बाबा जी नूं मनने आ और इंशाअल्लाह मनने आ। बाबा जी ने दलेर कर दिता है इंशाअल्लाह। और हुण ते तरीके लबैक दा एक म्यार है अल्लाह दे फजल नाल, वो वक्त गुजर गया। ये मक्के दियां गल्लां ने, अब बाबा जी दे शेरों तवज्जो करो, ए मक्के दियां गल्लां ने, खूह कड्ढे गए, कंडे विछाए गए, ओजरियां सुटियां गईयां। जदों नबी पाक मदीने गया ने बल्ले बल्ले, फिर ते सहाबियां ने जिथे खून दा कतरा पसीना डिग्या, खून दियां नदियां बहा दित्तियां ने। ओ वेले गुजर गए जदों आने सन तरीके लबैक नो कालदम आखांगे, ये करेंगे वो करेंगे। हुण अल्लाह दा फजल है, बाबा जी आंदे होंदे सन दीन अपनी पावर रखदा है। क्या बात है, ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाह ताला मेरी थोड़ी हाज़री कबूल करे। थोड़ा दिल नहीं करता पिया, तुसीं आंदे हो होर तकरीर कर, लेकिन मैं अल्लाह तुहानूं सलामत रखे। मैं एक जानना सुबह जुमा शरीफ है, फ़कीर ने 2 जगह जुमे शरीफ दियाँ हाज़रियाँ भी देनियां ने, राती भी कोई 2-3 प्रोग्राम ने, तो फेसबुक तो मैं ज़रा दूर हाँ। हाँ अज भी मेरे हाँ कोई 3री-4थी तकरीर है गालिबन। और एक दिन 4 ज़िले भी मैं फिर छड़े ने। वाह वाह वाह। एक दिन 4 ज़िलियां च गया। हुण एक ये भी बड़ा अलमी है माजरत नाल, ये पहली हाज़री दूसरी हाज़री, पहली गली च पहली हाज़री, दूसरी गली च दूसरी हाज़री। ये तो तुसी भी खुश होंदे हो, सियाने बने की गल नहीं, जेडे आम ने ना आम, मौलवी बड़ा वही तकरीरां करदा है। मैं क्या ये म्यार सिर्फ फेसबुक की है? फेसबुक म्यार नहीं, नबी पाक की मुहब्बत म्यार है। जिथे जाओ अपनी गल करो, अपनी गल करो। बड़े बड़े पीर बनाता है फेसबुक ने, जी जी, बड़े बड़े पीर बना दिता है, लेकिन आओ मुफ्ती बना दिता है। बड़े बोले की बना। मैनू एक बंदा कहन लगा, भाईजान मैनू कहन लगा सोने भी लगते हो सारे। हाँ यही आखन लगा, यही अपने नाम ना पीर लिखा करो। मैं बह जाए पर मैं तनवीर ही चंगा। मैनू नहीं चाहिए गल्लां, मनन च जेड़ा फायदा है ना वो मनान च फायदा पीर नहीं तनवीर। मैं कहा तुसीं हड्डियां रगड़दे फिरदे हो, फकीर मौजां प्या करदा। जो मनन च फायदा है भाईजान, वो मनान च फायदा नहीं, मनन च फायदा है। जेड़े मनदे ने वही कामयाब ने। अल्लाह ताला अपने प्यारियां दा प्यार नसीब करे। अल्लाह ताला सारे मैनू गुर आउंदे ने, नखरे भी आउंदे ने, लेकिन इत्थे मैं तुहाडा भाई हाँ, तुहाडा बच्चा वां बुजुर्गां दा। मैं तुहानूं पैगाम दिता है, अल्लाह ताला अमल दी तौफीक अता फरमाए। वो चौधर लिलो जेड़ी 981 साल गुजर गए ने, 82 साल दाता साहब दी चौधर मुकी ना, बड़े बड़े वजीर मशीर नहीं मर गए, उनकी कबरां पुरानियां हो गई, फुल महंगे। ए बाबा जी दा उर्स इत्थे मनाना वेखो ना, ये की है कि तुसी मुखलस हो के चलो, रब आपे ही तुहानूं दुनिया दी हुकूमतां अता कर देगा। ये दिलां ते हुकूमत जे, दिलां ते व्हील चेयर ते बहन वाला बाबा जी इतनी हुकूमत कर गया। हजरत मोहतरम अल्लाह ताला मेरी थोड़ी हाज़री कबूल करे। बारे दीगर तमामी हजरात का शुक्रिया जिन्हें मोहब्बत फरमाई है। अल्लाह तुहानूं दीन दुनिया दी अज़मतां अता फरमाए। हुण सलाम दे शेर होणगे जी।